कोल्ड हो गया है, रनिंग नोज हो गया है, परेशान हो गए हैं। सो कफ कोल्ड एंड रनिंग नोज अगर पैरेलली दोनों साथ में हो गया है तो आपको करना है 2 मुद्रास बैक टू बैक। पहली है लिंग मुद्रा, लेफ्ट थंब अप रहेगा, ये है आपकी लिंग मुद्रा। 20 मिनट्स करना है। 20 मिनट्स करने के बाद ही आपको सेफ एंड सिक्योर मुद्रा में आ जाना है। थंब को लास्ट 2 फिंगर से टच करना है एंड ये हो गई आपकी सेफ एंड सिक्योर मुद्रा।